दोस्तों नमस्कार। मैं हूं सूर्यवली सिंह। मेरा यूट्यूब चैनल कल्याण पथ आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता है। दोस्तों, सोते समय अगर खर्राटे आते हैं तो उसके लिए हम आप लोगों को 10 उपाय बताने जा रहे हैं जिनसे आपको खर्राटों की समस्या से छुटकारा मिल सकता है। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो, कृपया सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अच्छी लगे तो लाइक भी करें। नंबर 1 है गर्म पानी पिए। दोस्तों, यदि आप सोने से पहले एक गिलास गर्म पानी पीकर सोते हैं तो ऐसा करने से सांस की नली खुल जाती है और खर्राटे की समस्या से राहत मिलती है। नंबर 2 है बाईं करवट सोना। दोस्तों, पेट के खर्राटे से निजात पाने के लिए पेट के बल सोने के बजाय आप करवट लेकर के बाईं करवट में सोएं तो ऐसा करने से खर्राटे की आवाज़ कम हो जाएगी। तीसरा है स्मोकिंग। दोस्तों, स्मोकिंग खर्राटे की सबसे बड़ी वजह हो सकती है, इसलिए स्मोकिंग को छोड़ना ही श्रेयस्कर है। ऐसा करने से खर्राटे की आवाज़ कम हो जाएगी। चौथा है ठंडी चीज़ें ना खाएं। दोस्तों, ठंडा पानी या ठंडी चीज़ें खाने से गले की नसों में सिकुड़न पैदा होती है जिसके कारण खर्राटे पैदा होते हैं, इसलिए ठंडी चीज़ें खाने से बचें। पांचवा है लहसुन और सरसों के तेल से मालिश करें। यदि आप 2 से 4 कली लहसुन को सरसों के तेल में उबालकर तेल की मालिश छाती पर करते हैं तो सांस की रुकावट दूर हो जाएगी और खर्राटों में राहत मिलेगी, राहत महसूस करेंगे। छठवां है नमक के पानी से गरारे। यदि आप गुनगुने नमक के पानी से गरारे करते हैं तो गले की खराश दूर होगी, क्योंकि यह गले में होने वाली सूजन और जकड़न को ठीक करता है। सातवां है दोस्तों बीपी को कंट्रोल में रखना। यदि आप ब्लड प्रेशर सामान्य बनाए रखते हैं तो खर्राटे कम होंगे, क्योंकि सामान्य ब्लड प्रेशर से अधिक ब्लड प्रेशर खर्राटे की वजह बन सकता है। छठवां है पंखे के नीचे ना सोएं। यदि आप सीधे पंखे के नीचे या एसी के नीचे सोते हैं तो ऐसा करने से भी सांस की नली में सिकुड़न पैदा होती है और खर्राटे आने लगते हैं। नौवां है वजन कम करें। यदि आपका वजन ज़्यादा है तो आप वजन अगर कम करते हैं तो खर्राटे की समस्या से आपको निजात मिल सकती है, क्योंकि अधिक वजन होने से खर्राटे उत्पन्न होते हैं। 10वां है गर्म पानी का भाप लेना। यदि आप रात को सोते समय गर्म पानी में बाम डालकर उसका भाप लेते हैं तो सांस की नली खुल जाती है और खर्राटे आने बंद हो जाते हैं। दोस्तों, ये रहे 10 तरीके जिनसे खर्राटों से निजात पाया जा सकता है या उनमें कमी लाई जा सकती है। अगर आप भी इस समस्या से पीड़ित हैं तो इन में से जो भी उपाय अपना सकते हों उनको अपना करके अपने इस समस्या से निजात पाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।